दिल्ली की सर्दी बहुत फेमस थी, गाने भी बने थे, लेकिन अब तो दिल्ली की हवा फेमस हो गई है। फेमस नहीं, वर्ल्ड फेमस हो गई है। तभी तो हर तरफ सिर्फ और सिर्फ दिल्ली की हवा का ही जिक्र होता है। नहीं विश्वास होगा, लेकिन मानिए कि दिल्ली की हवा का यह हाल हो चुका है कि अब संसद में भी इस पर चर्चा करने की नौबत आ गई है। संसद के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन लोकसभा में प्रदूषण पर चर्चा करने की नौबत आ गई और इस दौरान निशाने पर रहे दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। लोकसभा में चर्चा के दौरान बीजेपी के सांसद प्रवेश वर्मा ने प्रदूषण की स्थिति पर केजरीवाल की जमकर आलोचना की। प्रवेश वर्मा ने तो यहां तक कह दिया कि पहले सिर्फ केजरीवाल खांसा करते थे, लेकिन अब तो पूरी दिल्ली खांस रही है। दिल्ली सरकार ने पिछले 5 सालों में एक भी नई बस नहीं खरीदी। पिछले 3 महीनों में उसने 100 बस खरीदने का जो ड्रामा किया और 1250 करोड़ रुपए अपने पास 5 साल के लिए उसने रखा और उसका ब्याज और वो सारा पैसा अपने विज्ञापनों के ऊपर में खर्च करती रही। जो दिल्ली का परिवहन व्यवस्था है उसको दिल्ली सरकार ठीक नहीं कर पाई, इसलिए दिल्ली की जनता ने 2 व्हीलर खरीदे, इसलिए 70 लाख व्हीकल दिल्ली की सड़कों पर उतरे। प्रवेश वर्मा ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री विज्ञापन पर 600 करोड़ रुपए खर्च करके पराली पराली चिल्ला रहे हैं। दिल्ली के सीएम ऑड इवन के विज्ञापन पर 70 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली का हाल तो बुरा ही है। बीजेपी सांसद के बयान को सुनकर आप वाले नेता फौरन तमतमा गए। वायु प्रदूषण के मसले पर लोकसभा में तमाम सांसद अपनी बात रख रहे हैं और उसी बीच भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद प्रवेश वर्मा जी ने जिस प्रकार की अभद्रतापूर्ण, निंदनीय और डेरोगेटरी भाषा का प्रयोग कर अरविंद केजरीवाल जी का मजाक उड़ाया, उन पर उल जलूल बातें कहीं, उनके परिवार के बारे में अनाप शनाप कहा, उनके स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों पर खिल्ली उड़ाने का प्रयास करा, ये सब अनपार्लियामेंट्री है, डेरोगेटरी है, बहुत ही घटिया मानसिकता दर्शाता है। खास करके भारतीय जनता पार्टी की सांस्कृतिक और इंटेलेक्चुअल बैंकरप्सी दर्शाता है। प्रदूषण को लेकर केजरीवाल सरकार की आलोचना हो चुकी है, लेकिन केजरीवाल साहब अपनी पीठ थपथपाने से बाज नहीं आते। जब जब दिल्ली में प्रदूषण को लेकर सवाल उठाए गए, हर बार जवाब मिला, जी दिल्ली नहीं, ये तो पंजाब और हरियाणा है जो दिल्ली की आबो हवा में जहर घोल रहा है, हम तो कुछ नहीं कर रहे। पोल्यूशन मिला के 9 अक्टूबर तक डेटा दिखाता है कि हमारा 90 से लेके 130 एयर क्वालिटी इंडेक्स तक का हमारा पोल्यूशन है। हमारा आउटपुट इतना है टोटल। एक मिनट। अब अगर हमने 15 लाख गाड़ियां हटा दी तो अगर 9 अक्टूबर को मान लीजिए 90 था तो वो 70 ही होगा ना। 15 लाख गाड़ी हटाने से पोल्यूशन बढ़ेगा थोड़ी, 70 ही होगा, 80 होगा। तो हमारा उतना ही है दिल्ली का सारा मिला के। बाकी जितना पोल्यूशन आ रहा है वो बाहर से आ रहा है, ये आपका कहना गलत है। हरियाणा के अंदर जरूर थोड़ा सा कम हुआ है पराली जलाने का, पिछले कुछ दिन के अंदर इंसिडेंस कम हुआ है। पंजाब के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। दिल्ली में प्रदूषण वाकई एक चिंता का विषय है। कोई सांस न ले ऐसा हो नहीं सकता, और दिल्ली में सांस ले तो वो भी खतरे से खाली नहीं है। हवा में प्रदूषण का स्तर इतना ज्यादा बढ़ गया है कि मरीजों की समस्याएं काफी ज्यादा बढ़ गई है। बच्चे बुजुर्ग सब परेशान हैं। प्रदूषण का हाल अब ऐसा हो चुका है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी सवाल दागे। जवाब देने में माहिर अधिकारी जवाब भी दे रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच स्याह सच तो यही है कि दिल्ली की हवा सांस लेने लायक नहीं है। अब सांस कैसे लेंगे जनता खुद ही तय कर ले, क्योंकि मंत्री और नेता तो राजनीति और बहस में व्यस्त है।